Hello, good morning. So my dear friends, today we are going to discuss new topics for class 11 from NCERT book. So that is its set theory, clear? So set theory ka one topic hai. So this is complement of a set. It is from NCERT books, clear? NCERT book and for class 11th mathematics, clear? So my dear friends, set theory is the base of mathematics. Try to understand that base. If you understand the base of the mathematics, so that means it is the pillar of mathematics. Aapko mathematics mein strong banna hai, so this is ye aapko samajhna padega. So let's start today's topic. So this is complement of a set. Complement of a set kya hota hai, dekho. Suppose if you consider iska jo definitions hai, clear? So this is, suppose it's clear, graphically you can say like this, suppose this is a universal set, okay, clear? And so this is AB a subset of U kya hai? Universal set. AB a subsets of U, the complement A jo part hai, so the complement of U with the complement of A with respect to U, so that is this part. So this is A dash hai, clear? So this A dash is equal to is what? Is the set of all those x such that x belongs to u but x does not belongs to, theek hai? So this is a, clear? A dash, so dekho a dash ka jo element hai, clear? A dash ka element u mein hai lekin a mein nahi hai, clear? So that means kya, yahi pe generally NCERT book u se denote kiya hai, lekin aap logo ne क्लियर, आप लोग ऐसा सोचना, ठीक है, क्लियर? सो दिस इज इतना, सो दिस इज ए, आप लोगों के लिए आसान होगा. सपोज दिस इज ए एंड दिस इज ए डैश, सो दिस ए डैश इज इक्वल टू क्या है, सो दैट इज एक्स सच दैट एक्स बिलोंग्स टू कैपिटल एक्स बट एक्स डज नॉट बिलोंग्स टू, ठीक है? सो दिस इज ए है, सो दिस इज ए डैश. A dash is the set of all those x such that x belongs to x but x does not belongs to A. So my dear friends, so this is the complement of a set. Complement of a set and difference of two set. Whenever you will think complement of a set, clear, it is necessary, clear, this A set must be a subset of a universal set. But in case of difference of two sets, it is not necessary ek set dusre set ka subset hoga, clear? So iska kya matlab tha, is A minus B is the set of all those x such that x belongs to A but x does not belongs to B. देखो ये दोनों में सिमिलरिटी है, लेकिन यहीं पे B का जो है पार्ट है, so that is B, it is not necessary B is a subset of A, but here it is necessary A must be a subset of A है, clear? So now, so this is complement of a set. Complement of a set, so suppose if you consider like this, suppose if you consider for example, so this is let, clear, so this is u is equal to 1, 2, 3 up to 10, okay? And A is a set, so that is what, 1, 2, 3, okay? So A dash kya hoga? A dash ka matlab hai u minus A. So this is u minus A ka matlab hai, u se A ko separate kar do. So this is 4, 5, 6 up to, so this is 10 hai. Clear? A hai complement of a set hai. Clear? Abhi complement of a set ka kuch properties hai. Ye properties ko aapko dhyan mein rakhna hai. So this is complement's laws. इसको बोलते हैं complement laws. A, clear? Suppose if you consider, देखो, this is U and this is A set, और A क्या होगा? Clear? A दोनों का union क्या होगा? U होगा. A दोनों का intersections क्या होगा? कोई भी तो common element नहीं है, so that is phi है, ठीक है? Clear?
नेक्स्ट ये जो पार्ट है, ये पार्ट आपको याद रखना है, ये काफी जगह पे एप्लीकेबल होगा, प्रोबेबिलिटी में भी एप्लीकेबल होगा, क्लियर? प्रोबेबिलिटी में भी दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर? सो इसीलिए इसको रट के रखना। एंड बुलियन अलजेब्रा में भी एप्लीकेबल होगा, एंड मैथमेटिकल लॉजिक में भी, क्लियर? सो दैट मीन्स कि आप बुलियन अलजेब्रा में एप्लीकेबल होगा, मैथमेटिकल लॉजिक पे एप्लीकेबल होगा, एंड प्रोबेबिलिटी पे एप्लीकेबल होगा, एंड पी एंड सी उस पर भी एप्लीकेबल होगा। सो माई डियर फ्रेंड्स, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, ए का कॉम्प्लीमेंट, इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, एंड सो दिस इज लाइक दिस, ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू ए का कॉम्प्लीमेंट यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। ये क्या है देखो ना, लॉज ऑफ डबल कॉम्प्लीमेंटेशन, जब टू टाइम्स कॉम्प्लीमेंट लोगे सो दैट इज इक्वल टू गिवन सेट। क्लियर? नेक्स्ट इज लॉ ऑफ एम्प्टी सेट, फाइव में तो कोई एलिमेंट नहीं है, उसका क्या मतलब है, उसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, फाइव में एलिमेंट कितना है, जीरो है। क्लियर? सो दैट मीन्स क्या, सो दिस इज यूनिवर्सल सेट, एंड यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट मीन्स क्या, यू माइनस यू का मतलब क्या है, सो दैट इज जीरो, जीरो का मतलब क्या है, सो दैट इज फाइव है। क्लियर? सो माई डियर फ्रेंड्स, ये बेसिक कंसेप्ट आपको समझना है। सो दैट मीन्स कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट क्या है, सपोज एक्स बी ए यूनिवर्सल सेट, ए बी ए सबसेट ऑफ एक्स, देन कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए इज ए डैश, ए डैश इज द सेट ऑफ ऑल दोज एक्स व्हेयर एक्स बिलोंग्स टू एक्स, कैपिटल एक्स, बट एक्स डज नॉट बिलोंग्स टू ए है। क्लियर? सो दिस इज सपोज देखो, ए डैश इज द सेट ऑफ ऑल दोज एक्स सच दैट एक्स बिलोंग्स टू यू, ए पे यूनिवर्सल सेट को यू से डिनोट किया, बट एक्स डज नॉट बिलोंग्स टू ए है, सो दिस इज कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट, दैट्स ऑल। Now we'll discuss two questions from exercise 1.5 and from NCERT. Clear? So this is complement of a set. Let U is this A, B and C. तुम्हें A dash find करना है. A dash का मतलब क्या है? Now so this is U minus A. ठीक है? 1, 2, 3, 4 को subtract कर दो. So this is 5, 6, 7, 8, 9. ठीक है? B dash का क्या मतलब है? U माइनस बी 2, 4, 6, 8, 2, 3, 5, ठीक है 7 and 9। A यूनियन C का कॉम्प्लीमेंट, इसका क्या मतलब है, A यूनियन C, क्लियर? सो दिस इज 3, 4, सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, सो दैट इज व्हाट ना 7, 8, 9। A यूनियन B, सो दिस इज इसका कॉम्प्लीमेंट, क्लियर? A यूनियन B, ये क्या है देखो, यहीं पे 2, 4, 2, 4, सो दैट इज 1, 2, 1, 2, 3, 4, 6, 8, ठीक है? देखो 1, 2, 3, 4, 6, 8, सो दैट इज 6, 8, तो 5, 7, 9 है, सो दिस इज 5, 7, 9। एंड इसका मतलब क्या है, ए है, ए का मतलब क्या है, 1, 2, 3, 4, ठीक है? बी माइनस सी का कॉम्प्लीमेंट, बी माइनस सी, ठीक है, C को सेपरेट करो, क्लियर? यहीं पे क्या क्या कॉमन है देखो, सो दिस इज 4 कॉमन एंड 6 कॉमन, B से C को जब सेपरेट कर दोगे, क्लियर? 4, 6, सो दैट इज 2, 6, ठीक है, क्लियर? सो दिस इज B माइनस C, B माइनस C का मतलब है, सो दिस इज 2, 2, एंड देखो 4 एंड 6 तो एलिमिनेट हो गया, 4, 6 एलिमिनेट हो गया, सो दिस इज 2, 8, एंड सो दिस इज U minus, so this is clear, B minus C, so that is what, 2, 8 को minus कर दो, 2 and 8 को minus कर दिया, so that is equal to is what, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, clear, so this, अभी क्या है, देखो, let U is equal to this, find the complement of the following sets, ठीक है, so that is, इसका complement find करना है, so this is a dash equal to u minus a, a b c minus कर दो, so this is d e f g h, ठीक है, clear? same way b dash, clear? इसका b dash चाहिए, u minus b, u d e f g, d e f g को minus करो, a b c h है, ठीक है? and so this is c dash, C dash equal to क्या है ना, U minus C, A C E G, A C E G,
सो दिस इज बी डी एफ ठीक है एच एट डी डैश डी डैश इक्वल टू यू माइनस डी एफ जी एफ जी एच ए ठीक है सो दैट इज इज वन बी सी डी ई सो लाइक दिस ठीक है ए था कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट है पे यूनिवर्सल सेट गिवन है एंड ये सब इसका सबसेट्स है सो माय डियर फ्रेंड्स यू कैन इजीली फाइंड आउट दिस रिजल्ट दैट्स ऑल नाउ वी डिस्कस टू मोर क्वेश्चंस फ्रॉम एक्सरसाइज 1.5 एनसीईआरटी एनसीईआरटी बुक्स का एक्सरसाइज 1.5 क्लास 11th मैथमेटिक्स questions 4 and question 7 so my dear friends questions 5 and 6 is very simple clear so you try to jo questions maine hi pe chhod diya hai wo sare questions aapne aapko koshish karna chahiye nahi hoga to aap comment box mein likh sakte ho clear so my dear friends so this is here kya karna hai dekho verify karna hai clear so this is so here dekho जैसा फर्स्ट क्वेश्चन ए यूनियन बी का कंप्लीमेंट सो दैट इज इक्वल टू क्या यू माइनस ए यूनियन बी है ए यूनियन बी क्या हो रहा है देखो ए यूनियन बी का मतलब है क्लियर यहीं पे ए यूनियन बी देखो दिस इज टू और कोई सो दिस इज टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट ए यूनियन बी है ठीक है क्लियर सो दिस इज यू से सो दैट इज देखो टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट सो दैट इज वन वन एंड नाइन है अभी क्या है देखो ए डैश का मतलब क्या है यू माइनस ए है सो दैट इज वन थ्री ठीक है सो दिस इज फाइव सेवन नाइन एंड बी डैश क्या है ना यू माइनस बी सो दिस इज टू थ्री फाइव सेवन वन फोर क्लियर सो दिस इज सिक्स दिस इज एट दिस इज नाइन अभी ए दोनों का बीच में कॉमन एलिमेंट क्या है देखो क्लियर ए दोनों का बीच में यहीं पे कॉमन एलिमेंट ए दो है सो दैट इज इज वन सो दैट मीन्स क्या दिस टू आर इक्वल है ठीक है क्लियर सो माय डियर फ्रेंड्स दिस टू आर इक्वल है ठीक है क्लियर अभी सेम वे यू कैन फाइंड आउट सो दिस इज ए इंटरसेक्शन बी ठीक है ए इंटरसेक्शन बी को फाइंड कर लो ए दोनों का बीच में कॉमन एलिमेंट क्या है ना ओनली टू है अभी ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट यू माइनस ए इंटरसेक्शन बी ठीक है यू से खाली टू को माइनस कर दो सो दिस इज व्हाट वन थ्री सो दिस इज फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन ठीक है अभी क्या है देखो सो दिस इज ए डैश ए डैश ए डैश का मतलब क्या है वन थ्री फाइव सेवन नाइन है ए डैश है एंड ए बी डैश है ए दोनों का यूनियन क्या है देखो ए दोनों को एक बार लिख लो सो दिस इज ए डैश यूनियन बी डैश ए दोनों का एक बार लिखो सो दिस इज व्हाट वन थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट एंड नाइन है सो दैट मीन्स क्या देखो ये दिस टू रिजल्ट आर सेम है ठीक है क्लियर सो माई डियर फ्रेंड्स क्लियर ये आपको समझना है दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास एग्जाम में ठीक है क्लास एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाता है क्लियर अभी नेक्स्ट क्वेश्चन फिल इन द ब्लैंक्स क्लियर दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्लियर सपोज यू कंसिडर यहीं पर क्या है देखो ऐसा सेट ठीक है दिस इज यू है एंड ए बी ए सबसेट ऑफ दिस तो ए डैश क्या होगा ए डैश तो ये पार्ट है क्लियर तो ये दोनों का यूनियन क्या होगा ये दोनों का यूनियन तो यू होगा अभी ये दोनों का इंटरसेक्शन क्या होगा सो दैट इज फाई है ठीक है फाई डैश का मतलब क्या है यूनिवर्सल सेट यूनिवर्सल सेट में ये दोनों का इंटरसेक्शन क्या हो जो छोटा सेट है इसका मतलब क्या है फाई है फाई और ए का इंटरसेक्शन क्या हो सो दैट इज फाई है क्लियर सो माय डियर फ्रेंड्स ये आपको समझना है ठीक है यू इसका मतलब क्या है ना फाई है एंड इसका मतलब क्या है ना सो दिस इज यू है ठीक है यहीं पे फाई डैश है फाई डैश का मतलब क्या है यू है यू इंटरसेक्शन से जब इंटरसेक्शन फाइंड करोगे जो छोटा सेट है उसको लिखते हैं एंड यू डैश का मतलब है फाई
phi r intersection से में छोटा सा एलिमेंट क्या है, phi है, so that is his छोटा सेट phi है, क्योंकि ना उसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है. क्लियर? सो माय डियर फ्रेंड्स, क्लियर? ए था कंप्लीमेंट ऑफ ए सेट एंड इट्स वैराइटीज ऑफ एप्लीकेशंस. सो माय डियर फ्रेंड्स, इफ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज शेयर दिस वीडियो टू ऑल ऑफ योर फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम एंड ट्विटर फ्रेंड्स, एज वेल एज ऑल सोशल मीडियाज अराउंड द वर्ल्ड है. एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर दिस इज टू योर जूनियर्स. क्लियर? एंड फाइनली आई वॉन्ट टू से प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड थैंक यू वेरी मच वॉचिंग माई वीडियो. दैट्स ऑल.